बहुत पुरानी बात है। वृंदावन से कुछ ही दूरी पर एक घना जंगल था। उस जंगल में एक सूखी हुई डाली थी, बिल्कुल निर्जीव, पत्तेहीन, और बाकी हरे भरे पौध पेड़ों के बीच एक दाग सी लगती थी। उसे देखकर कोई नहीं रुकता था। न ही चिड़िया घोंसला बनाती, न पथिक छांव लेता। वह डाली वर्षों से केवल एक ही बात देखती थी, श्री कृष्ण की बाल लीलाएं। जब कान्हा अपनी गायों को चराते हुए जंगल में जाते, उनकी बांसुरी की मीठी धुन पर सारे पेड़ झूम उठते। गोपियां दौड़ती, गोप बालक हंसते, पर वह सूखी डाली बस देखती रहती। वह चाहती थी कि एक बार, बस एक बार, उस परम आनंद का स्पर्श उसे भी मिले। पर यह कैसे हो सकता था? वह तो बस लकड़ी का एक टुकड़ा थी, जिसमें रस नहीं था, जीवन नहीं था। एक दिन तेज गर्मी थी। कान्हा खेलते खेलते बहुत थक गए। उनकी प्यारी गैया, जिसका नाम सुशीला था, प्यार से बेहाल थी। कान्हा ने चारों ओर देखा, पर पास में कोई छांव वाला पेड़ नहीं था। तभी कान्हा की दृष्टि उस सूखी डाली पर पड़ी। उनके नटखट मन में एक विचार आया। वह हंसे और अपनी बांसुरी बजाते हुए सीधे उस सूखी डाली के पास पहुंचे। उन्होंने अपनी कोमल हथेली उस कठोर रूखी लकड़ी पर रखी और अत्यंत प्रेम से बोले, हे मेरी प्यारी डाली, आज तो मुझे और मेरी सुशीला को अपनी छांव दे। क्या तू मेरी इतनी भी सेवा नहीं करेगी? यह सुनते ही डाली सिहर उठी। यह क्या, साक्षात परम ब्रह्मा उसे प्यारी कह रहे हैं, उन्हें सेवा का अवसर दे रहे हैं। उसी क्षण उसके अंदर जो वर्षों का सूखापन था, टूट गया। उसकी जड़ें, जो धरती में पत्थर सी हो गई थी, प्रेम के अश्रुओं से भीग गई। और फिर एक चमत्कार हुआ। जिस डाली को सबने त्याग दिया था, उसमें अचानक हरियाली फूट पड़ी। सूखी डालियां कोमल हरे पत्तों से भर गईं। कलियां खिल उठी, उनमें से गुलाब की मनमोहक खुशबू आने लगी। डाली ने अपनी पूरी शक्ति लगाकर एक शीतल घनी छांव कान्हा और सुशीला को दी। कान्हा मुस्कुराए। उन्होंने डाली को गले लगाया और कहा, तेरा प्रेम है डाली किसी हरे वृक्ष से कम नहीं। तू तो त्याग और निष्कपट भक्ति का प्रतीक है। इसलिए मैंने तेरी परीक्षा ली। याद रख, मुझ तक पहुंचने के लिए तने में रस नहीं, हृदय में प्रेम रस चाहिए। तब से वह डाली केवल हरी नहीं रही, बल्कि वृंदावन के भक्तों के लिए एक तीर्थ बन गई। वह सबको बताती है कि सच्ची भक्ति न रूप देखती है, न सुंदरता, वह केवल हृदय का भाव देखती है। बोलो कृष्ण कन्हैया की जय।